बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज मैं प्यारे बच्चों के लिए एक बहुत ही मुनफरिद सा और प्यारा सा खिलौना लेके आया हूँ। ये है जी ट्रेन है ये, और इसके अंदर 4 बोगियाँ मौजूद हैं और साथ में 6 इसके ट्रैक हैं। तो सबसे पहले हम इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं कि आया ये दिखने में कैसे, और इसके इंजन में 1 सेल डलता है, 2 डलते हैं, ये खोल के हम चेक करेंगे। उसके बाद हम इसे मुकम्मल तौर पर बनाएंगे और इसकी मुकम्मल रिव्यू देंगे और आपको बाय करने का तरीका भी बताएंगे कि आप ये चीज़ कहाँ से बाय कर सकते हैं। तो ये जी इसका इंजन है, इसकी एक बोगी, दूसरी, तीसरी और चौथी। बाकी लाइनों की बात की जाए तो लाइनें भी हम जोड़ेंगे। ये 4 लाइनें ये गोल करने वाली हैं और ये 4 लाइनें जो हैं ये लंबी लाइनें हैं। सबसे पहले हम इन लाइनों को जोड़ेंगे। अब इसके इंजन की बारी आती है। इंजन तो काफ़ी इसका बड़ा लग रहा है, तो देखते हैं इसमें अब सेल कितने डलते हैं। ऊपर तो बताया गया था डब्बे के ऊपर कि इसके अंदर 2 ही सेल डले, लेकिन देखते हैं कि इसके अंदर सेल कितने डलते हैं। तो सबसे पहले इंजन को ओपन करते हैं। तो 1 सेल इसके अंदर डल रहा है। मुझे स्टॉप कर। तो ये आपने ट्रेन देखी है, ये आपको मिलेगी 1000 रुपये की मिलेगी। ये आपको बहुत ही उम्दा सी और बेहतरीन सी ये चीज़ है। इसका लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में के अंदर मिल जाएगा, जहाँ से आपने बाय करना है।